चलो भाई। साला जब हम तुमको मना की कि चॉकलेट मत खाओ, अगर चोरी करते समय तुम खासा ना तब हम तुमको बताएंगे। चलो। साला तुम फिर से चॉकलेट खाने लगा। फेंक चॉकलेट। चल नीचे उतर। अभी तो रुको। कौन है ये लोग? तोरा तो हम अरे खतरनाक लोग हैं। का कारण नरेंद्र मोदी।